अता पसंद। हर एक मुसलमान को रब ने किया पाबंद। ता हश्र है खलील की सुन्नत हमें निभानी। ख्वाब था जो आया रब के खलील को, कुर्बान कर रहे हैं वो इस्माइल को। ख्वाब था जो आया रब के खलील को, कुर्बान कर रहे हैं वो इस्माइल को। समझे थे इब्राहिम के ये हुक्म है